आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप मैसेज आने का साउंड नहीं आता है या फिर व्हाट्सएप नोटिफिकेशन आने की कोई आवाज़ नहीं आती है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो यहाँ पे इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए, उसके बाद नीचे आइए और नीचे आने के बाद ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऐप्स पे क्लिक करने के बाद ऊपर मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है, तो आप इस पर क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। तो यहाँ पे इसे ओपन करने के बाद अब आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आकर अब आप नीचे आइए और नीचे आने के बाद कुछ इस तरीके से व्हाट्सएप आएगा। तो यहाँ पे आप व्हाट्सएप पे क्लिक करिए और व्हाट्सएप पे क्लिक करने के बाद अब ऐसा पेज आएगा। तो यहाँ पे आने के बाद अब नीचे आइए, नीचे आकर आएगा नोटिफिकेशन, तो नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर आएगा शो नोटिफिकेशन या फिर अलाउ नोटिफिकेशन। तो अगर आपका ये बंद है तो इसे ऑन करिए। तो शो नोटिफिकेशन के सामने ये जो ऑप्शन आएगा इस पर क्लिक करिए, इसे चालू करिए। इसे चालू करने के बाद ये जो नीचे सारे नोटिफिकेशन आ रहे हैं ये सारे ऑन करिए। ये ऑन करने के बाद नीचे अलाउ प्लेइंग साउंड आएगा, अलाउ वाइब्रेशन आएगा, ये चालू करिए। तो यहाँ पे ये सारी सेटिंग्स सब ऑन करने के बाद बैक आ जाइए और यहाँ पे अगर आपको ये पेज नहीं मिलेगा तो इसके लिए व्हाट्सएप के आइकन पे लॉन्ग प्रेस करिए, 2 से 3 सेकंड व्हाट्सएप पे दबा के रखिए। उसके बाद ऐप इन्फो आएगा, इस पर क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप इस तरीके से आ सकते हैं। अब नोटिफिकेशन ऑन करने के बाद यहाँ से बैक आकर अपने फ़ोन की सेटिंग में आइए, साउंड एंड वाइब्रेशन आएगा नीचे, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद अगर आपका मीडिया वॉल्यूम कम है तो इसे फुल करिए और उसके बाद नीचे आ जाइए और यहाँ पे आएगा DND डू नॉट डिस्टर्ब मोड, तो इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद चेक करिए, अगर आपका ये ऑन है तो इसे बंद करिए और इसे बंद करने के बाद बैक आ जाइए, अपने फ़ोन में व्हाट्सएप ओपन करिए। ऊपर इन 3 डॉट पे क्लिक करिए, सेटिंग्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। नीचे नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए, ऊपर इन 3 डॉट पे क्लिक करिए। रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स आएगा, इस पे क्लिक करिए। रीसेट आएगा, इस पे क्लिक करिए। ये करने से यहाँ पे कुछ आपका डिलीट नहीं होगा। तो अब ये सारी सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद चेक करिए, व्हाट्सएप नोटिफिकेशन आने पर यहाँ पे आवाज़ आ रही है। तो इस तरीके से आप इसे ठीक करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।